दोस्तों मेरा नाम मनोज, स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है ज्ञान लर्निंग। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए लास्ट तक देखते रहिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और आपके यदि मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट करके लास्ट में ज़रूर पूछ सकते हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। हमारे घरों के आसपास या कॉलोनी में या कहीं पे भी आप जब भी ट्रांसफार्मर देखे होंगे तो उसमें कभी ना हमेशा जो है ना हमिंग साउंड जनरेट होते रहता है। क्यों? तो पहले हम ट्रांसफार्मर के बारे में विच चीज कन्वर्ट या चेंज करता है वोल्टेज लेवल को प्राइमरी वाइंडिंग टू सेकेंडरी वाइंडिंग विदाउट चेंज इन फ्रीक्वेंसी एंड विदाउट कनेक्टेड इन इलेक्ट्रिकली सर्किट। इसका इलेक्ट्रिकली सर्किट प्राइमरी और सेकेंडरी से कनेक्टेड नहीं होने के बाद भी ये जो है प्राइमरी लेवल से सेकेंडरी लेवल वोल्टेज को स्टेप अप करता है या फिर स्टेप डाउन करता है विदाउट चेंज इन फ्रीक्वेंसी। इसको ऐसे ही ये एक इलेक्ट्रोस्टैटिक डिवाइस होता है, इसके अंदर कोई भी ऐसा पार्ट नहीं होता है जो मूवेबल होता है। अब हम बात करते हैं कि ये किस कॉन्सेप्ट पे काम करता है। क्योंकि हम एक चीज़ जानते हैं कि कोई भी कंडक्टर है, कंडक्टर के ऊपर जब भी कोई करंट फ्लो होगा तो उसमें जो है ना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जनरेट हो जाएगा, इलेक्ट्रोमैग्नेट जनरेट हो जाएगा चारों तरफ। तो जिस कारण जो है इसी कॉन्सेप्ट पे ये काम करता है, ये एज ए मैग्नेट वर्क करने लगता है। अब हम बात करते हैं कोई सपोज ये ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर के अंदर ये कोर है, कोर के अंदर जो है ना बहुत सारे सीट को मिला करके इसका कोर बनाया जाता है। चूँकि इसलिए सीट को लेमिनेटेड बहुत सारे सीट को आपस में चिपका करके जो है ना ये कोर को जो है ना बनाया जाता है और आपस सभी को जो है लेमिनेशन कर दिया जाता है। इसलिए पतले पतले सीट को इसलिए चिपकाया जाता है ताकि जो है ना उसके अंदर ईडी करंट जो जनरेट होता है वो लॉसेस को कम किया जा सके, इसलिए उसको सीट के। सपोज ये प्राइमरी वाइंडिंग है और ये सेकेंडरी वाइंडिंग है। प्राइमरी वाइंडिंग के साथ अप्रॉक्स यदि प्राइमरी वोल्टेज V है तो सेकेंडरी वोल्टेज जो है ना S निकलता है। इसका जो प्राइमरी करंट यदि IP है और सेकेंडरी करंट यदि IS है और इसके अप्रॉक्स कुछ ना कुछ लोड है सपोज, तो उस कंडीशन में क्या होगा कि जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हुआ तो इसके अंदर जब भी कंडक्टर करंट जब भी फॉलो हुआ तो उसके चारों तरफ जो है ना ये मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाएगा। इसको चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाएगा तो एज ए फ्लक्स इंड्यूस हो जाएगा। तो इंड्यूस फ्लक्स के कारण जो है ना इस तरफ जो आ जाएगा, जिसका यूजलेस जो फ्लक्स होगा इसको लीकेज फ्लक्स, और ये जो हो गया जिसको फाई से डिनोट करते हैं, ये हो गया यूजफुल फ्लक्स या मेन फ्लक्स। यही हुआ एडी करंट लॉसेस को मिनिमाइज करने के लिए स्टील सीट और सॉफ्ट आयरन के कोर को जो है ना लेमिनेटेड किया जाता है और पतले पतले सीट का बना होता है। इसमें प्राइमरी वाइंडिंग दिया जाता है। इसका मेन फ्लक्स ये हो गया जिसकी वजह से वोल्टेज इंड्यूस होता है और लीकेज फ्लक्स हो गया जो यूजलेस फ्लक्स जो हो गया। इसका लेमिनेटेड आयरन कोर आपस में 100% चिपका। चुकी एक्चुअली क्या होता है, लेमिनेटेड कोर जो होता है ये इस तरीके से होता है और आपस में जब ये बहुत सारे पतले पतले कोर को जब ये चिपका करके रखा जाता है, बहुत सारे कोर को चिपकाया जाता है जो 100% तो सट नहीं पाता है। जिस कारण क्या है कि जैसे जैसे बहुत आसपास में कुछ ना कुछ बहुत ही मिली mm में जो है ना ये गैपिंग हो जाता है, एयर गैपिंग, जिस कारण जैसे मैग्नेट ये बनता है जब ये मैग्नेटिक वर्क करने लगता है तो इसके कारण जो है ना इसके वाइब्रेशंस की वजह से ये साउंड जनरेट करने लगता है, जिस साउंड की वजह से जो है ये हमिंग साउंड, उसी को हमिंग साउंड बोलते हैं। और ये जो इफ़ेक्ट है, ये जो वाइब्रेशंस की वजह से, मैग्नेट बनने की वजह से जो वाइब्रेशंस हुआ ट्रांसफार्मर के अंदर कोर का जो वाइब्रेशंस हुआ उसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एक्सट्रैक्शन। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एक्सट्रैक्शन की वजह से ये हमारा साउंड जनरेट होता है, जैसा कि आप देख रहे हैं। वीडियो कैसा लगा लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बताइए। चैनल को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।